हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं एक नया वीडियो लेकर आया हूं जो HP लैपटॉप रिव्यू से रिलेटेड है। अभी मेरे पास HP का Core i5, इंटेल का Core i5 लैपटॉप है। इंटेल का प्रोसेसर लगा हुआ है जिसका कॉन्फ़िगरेशन आप देख सकते हैं। Core i5 लैपटॉप है, न्यू लॉन्च लैपटॉप है। जो ये मॉडल है ये न्यू लॉन्च ही हुआ है। HP लैपटॉप 15S FQ 4021TU ये मॉडल है। इसका जो कॉन्फ़िगरेशन है वो Core i5 11 जनरेशन है। 512 GB का सॉलिड SATA ड्राइव SSD लगा हुआ है। 8 GB इसमें रैम इंस्टॉल है। ऑप्टिकल ड्राइव अब नहीं आता है लैपटॉप में। विंडो 11 इसमें प्री इंस्टॉल है। फुल HD डिस्प्ले है। बाकी आप देख सकते हैं कि इसमें MS ऑफिस भी प्री इंस्टॉल है। तो अब हम इस लैपटॉप को निकालेंगे, आपको निकालते हुए भी वीडियो दिखाएंगे। आप वीडियो में बने रहिए। और इसका अभी मैं इसको खोल के निकालने वाला हूं। इसको पहले इंस्टॉल करूंगा, फिर आपको इसका परफॉर्मेंस के बारे में बताऊंगा, इसके क्वालिटी के बारे में बताऊंगा, इसमें लैग है या नहीं है, कितना सही चल रहा है, सारा कुछ मैं दिखाऊंगा। आप तब तक वीडियो में बने रहिए। मैं इसको खोल रहा हूँ। अभी आपने देखा कि मैंने लैपटॉप निकाल चुका हूँ। इसके साथ में जो दिया है वो मेरे पास दिया है ये HP का 65 वाट का ये पतला वाला पिन है। एडाप्टर मिला है। इसके साथ एक पावर केबल मिला है मुझे। और इसके अंदर में लैपटॉप के डब्बा के अंदर में ये कुछ मैनुअल है। और इसके साथ कुछ नहीं मिलता है, बस ये मैनुअल है, इसमें और कुछ नहीं है। और ये मेरा सिल्वर कलर का लैपटॉप है जो बहुत ही प्यारा लग रहा है देखने में। आप देख ही सकते हैं, बहुत ही स्लिम भी है लैपटॉप, बहुत प्यारा लग रहा है। अभी हम इसको इंस्टॉल करेंगे। आप देख सकते हैं कि डिस्प्ले भी बहुत अच्छा लग रहा है। यहाँ इंटेल Core i5 का लोगो लगा हुआ है। ये आपका MS ऑफिस इसमें दिया है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस दिया है तो उसका लोगो लगा हुआ है। ये आपको HP सपोर्ट के लिए कुछ नंबर प्रोवाइड किया जाता है HP की तरफ से। आपको QR कोड भी मिलता है। आप इसको स्कैन करके डायरेक्ट व्हाट्सएप चैट के द्वारा भी HP सर्विस सेंटर से बात कर सकते हैं, HP केयर से बात कर सकते हैं, अपना प्रॉब्लम सॉल्व करवा सकते हैं इसको स्कैन करके। यहाँ आपको नंबर भी मिलता है, व्हाट्सएप नंबर स्कैन करने का भी मिलता है, और टोल फ्री नंबर भी मिलता है जिससे आप बात करके अपना प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। अभी हम इसको इंस्टॉल करेंगे, उसके बाद आपको इसका परफॉर्मेंस दिखाएंगे। इसका परफॉर्मेंस क्या है अभी इंस्टॉल करने में मुझे टाइम लगेगा, तब तक आप वीडियो में बने रहिए। इसमें एक चीज़ और मिलती है आपको, इसमें इनबिल्ट ग्राफिक्स भी दिया गया है आपको, इंटेल का है। और इसमें आपको देख लीजिए ये एक HDMI पोर्ट मिलता है, ये आपको एक टाइप C पोर्ट मिलता है। और ये आपका यहाँ से साउंड आउटपुट के लिए, ये जो है साउंड आउटपुट के लिए दिया गया है। और इधर आपको 2 USB पोर्ट मिलता है। ये पावर केबल इन के लिए दिया गया है। जो आपका पावर केबल का पिन है वो आपको यहाँ इन करना है। और इसमें कुछ है नहीं। फाइनली लैपटॉप में विंडो इंस्टॉल हो चुका है।
तो आप देख सकते हैं, आपको जो कॉन्फ़िगरेशन हम बोले थे, हम आपको एक बार कॉन्फ़िगरेशन दिखा देते हैं। ये देखिए लैपटॉप का ये मॉडल शो कर रहा है, यहाँ आपका सारा कॉन्फ़िगरेशन लिखा हुआ है, तो आप देख सकते हैं। विंडो 11 होम सिंगल लैंग्वेज, ये सारा कुछ लिखा हुआ है। फाइनली लैपटॉप का परफॉर्मेंस भी अच्छा है, लैग तो अभी नहीं चल कर रहा है, अभी तो इंस्टॉल ही हुआ है, अभी तो कुछ पता नहीं चलेगा। वैसे लैग नहीं है बिल्कुल भी, बहुत अच्छा चल रहा है, बहुत स्मूथली चल रहा है। अगर इस लैपटॉप के बारे में और भी जानकारी चाहिए तो आप मेरे कमेंट बॉक्स पे करो, मैं आपका उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा, ठीक है। और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।